अस्सलामुअलैकुम। आज से मगरबी सिलसिले का बाकायदा आगाज़ होने जा रहा है। इसके बाद जो अगला सिलसिला असरअंदाज होगा वो 25 जनवरी को असरअंदाज होगा और उसके असरात हमें पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में 25 से 28 जनवरी के दौरान देखने को मिलेंगे। याद रखें, ये एक ही सिलसिला नहीं है। आज जो सिलसिला असरअंदाज हो रहा है ये 24 को अपने अख्ताम को पहुँचेगा। 25 जनवरी को नया सिलसिला पाकिस्तान के मगरबी जनूब मगरबी इलाकों में असर अंदाज होगा। याद रखें, हालिया सिलसिले से अगले सिलसिले की शिद्दत तुरबत, गवादर और माड़ा, जीवानी, पसनी, चागी और दालबंदीन के इलाकों में काफ़ी बेहतर रहेगी और उस दौरानिए में यहाँ पर तेज़ से मूसलाधार बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। बहरहाल, हालिया सिलसिले से होने वाली बारिश के बाद महकमा मौसमियात पाकिस्तान और फ्लड फोरकास्टिंग डिवीज़न लाहौर की जानिब से पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ नदी नालों में फ्लैश फ्लडिंग की वार्निंग जारी की है और दरियाए काबुल में भी पानी का बहाव बढ़ सकता है। अगर हम बात करें इस बारिशी स्पेल से बारिश की वजह से, तो कश्मीर के भी इलाकों में बारिश की वजह से यहाँ पर भी नदी नालों में तूयानी का ख़तरा मौजूद रहेगा। बात करते हैं यहाँ पर हम आने वाले सिलसिले की बाद लहर की, तो जो सर्दी की लहर है वो असरअंदाज होगी। याद रखें, इसका जो दौरानिया होगा वो काफ़ी कम होगा। ये 24 और 25 के दरमियान ही असरअंदाज होगी, क्योंकि नया सिलसिला असरअंदाज होगा तो 26 से दर्जा हरारत एक बार फिर बढ़ जाएंगे। मगर 24 और 25 के दौरान पंजाब, इसके अलावा पख्तूनख्वा और सिंध के कई इलाकों में शदीद कोहरा पड़ने का इम्कान मौजूद है। इस दौरान पंजाब के अक्सर इलाकों में जो दर्जा हरारत होंगे वो नुक्ता इंजमाद से नीचे चले जाएंगे और शदीद कोहरा पड़ने का इम्कान होगा। इस तरह सिंध के भी कई इलाकों में दर्जा हरारत डाउन होने का इम्कान मौजूद है और कराची का दर्जा हरारत भी तारीख़ी तौर पर कम हो सकता है। बाकी सिंध के इलाकों में भी यहाँ पर कोहरा पड़ने का इम्कान होगा, सिवाय सैली इलाकों को छोड़कर बाकी अक्सर इलाकों में कोहरा पड़ने की तवक्को की जा रही है। बात करते हैं यहाँ पर हम सैटेलाइट इमेज की, तो इस वक्त पाकिस्तान के जो शुमाल मगरबी शुमाली इलाका जाते हैं यहाँ पर बादल मौजूद हैं। बाकी अक्सर मकामात पर फ़िलहाल बादल दिखाई नहीं दे रहे। आज से इस सिलसिले का बाकायदा आगाज़ होगा और बलूचिस्तान पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश रिकॉर्ड की जाएगी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा, रात से कल के दौरान ये सिलसिला पाकिस्तान के अक्सर इलाकों को अपनी लपेट में ले लेगा और कराची से लेकर कश्मीर तक बारिश का सबब बनेगा। कहाँ कितनी बारिश होगी वो मैं कल शाम की अपडेट में तफसीली तौर पर बता चुका हूँ। मज़ीद आज शाम जो 5 बजे वीडियो अपलोड की जाएगी उसमें भी आपको तफसीली तौर पर बताने की कोशिश करूँगा। यहाँ पर बात करें लाइव आने की, अगर आज तबीयत ने साथ दिया तो इंशाअल्लाह रात 8 बजे आपके साथ इसी चैनल पर लाइव आएंगे, आपके तमाम सवालों के जवाबात देंगे। अगर हम बात करें यहाँ पर धुंध की सूरत हाल की, तो आज भी यहाँ पर शुमाल मशरकी पंजाब और जनूब मशरकी पंजाब के इलाकों में यहाँ पर जो है बॉर्डर के करीब के इलाकों में धुंध मौजूद है। यहाँ पर कुछ खालिस्तान और राजस्थान के इलाकों में भी धुंध देखने को मिल रही है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ जनूब मगरबी बलूचिस्तान के इलाकों के अलावा मगरबी शुमाल मगरबी इलाकों में यहाँ पर भी कुछ धुंध की तह देखने को मिल रही है। यहाँ पर जो है वो धुंध मौजूद है। इसके अलावा बात करें यहाँ पर मिडल ईस्ट के इलाकों की, तो सऊदी अरेबिया के अक्सर इलाकों में मतलब साफ दिखाई दे रहा है। यमन, ओमान, ईरान के जनूबी इलाके, इसके अलावा इराक, यहाँ पर जितने इलाके हैं यहाँ पर फ़िलहाल मौसम साफ़ है। अफ़गानिस्तान और ईरान के कुछ शुमाली इलाके शामिल हैं, यहाँ पर बादल मौजूद हैं और यहाँ पर बारिश देखने को मिल रही है। इसके पीछे एक और मगरबी सिलसिला मौजूद है, इसके असरात आगे देखने को मिलेंगे जिसके बारे में हम आगे चलकर बात करते हैं। अभी हम मगरबी सिलसिलों की लोकेशन को देखें तो एक मगरबी सिलसिला इस वक्त यहाँ पर ईरान और अफ़गानिस्तान के इलाकों पर पहुँच चुका है, जिसके बादल हमें पाकिस्तान के शुमाल मगरबी इलाकों में देखने को मिल रहे हैं। लेकिन आज इस सिलसिले की जो शिद्दत होगी वो सिर्फ मगरबी इलाकों तक महदूद रहेगी। उसके बाद ये सिलसिला फैलेगा और कल सुबह तक ये बादल काफ़ी इलाकों को अपनी लपेट में ले चुके होंगे। लेकिन 22 जनवरी जो है ये पाकिस्तान में दूर दूर तक बारिश का दिन है और 22 जनवरी कराची से लेकर कश्मीर तक बारिश देखने को मिलेगी। इंशाअल्लाह सैटेलाइट इमेज पर दूर दूर तक कल बादल देखने को मिलेंगे। अगर बात करें एक और मगरबी सिलसिले की, तो यहाँ पर मौजूद है। ये मगरबी सिलसिला थोड़ा नीचे आएगा, इससे जो है यहाँ पर जॉर्डन, इराक, फ़लस्तीन के इलाकों में
में अगले 24 घंटों के दौरान बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि 23 और 24-25 के दौरान यहाँ पर सऊदी अरेबिया के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें कुवैत के इलाके शामिल हैं, इसके अलावा मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, जद्दा, दमाम और रियाज के इलाके शामिल हैं, इन इलाकों में बारिश का इम्कान मौजूद होगा। कुवैत के इलाकों में बारिश होगी। इराक, ईरान के इलाकों के लिए ये जो सिलसिला होगा ये काफ़ी अच्छा साबित होगा और ये यहाँ से बलूचिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होगा। ये जो सिलसिला है ये अफ़गानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल हो रहा है। ये जो सिलसिला होगा ये ईरान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होगा और तवक्को की जा रही है कि यहाँ पर गवादर, तुर्बत के इलाके शामिल हैं, जिस बारे हम पहले भी बात कर चुके हैं। यहाँ पर अच्छी बारिश होगी। ये सिलसिला कराची समेत सिंध के अक्सर इलाकों में तो फिलहाल कोई खातर खा बरसता दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन बलूचिस्तान के इन इलाकों में अच्छी बारिश ये देता दिखाई दे रहा है। सिंध के और पंजाब के इलाकों में भी बारिश होगी, लेकिन उसकी शिद्दत फ़िलहाल कम दिखाई दे रही है, जिस बारे हम जैसे जैसे तब्दीली हो रही है हम बात करते रहेंगे, लेकिन 24 जनवरी को उसका हतमी आउटलुक आपके साथ शेयर करेंगे। बात करते हैं यहाँ पर एक और मगरबी सिलसिले की। तो एक मगरबी सिलसिला जो है वो काफ़ी आगे की तरफ निकल चुका है। अब यहाँ इसका कोई ख़ास असर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। एक जो है वो एंटी साइक्लोन जो है वो इस वक्त हमें यहाँ पर जो है वो मशरकी इलाकों पर देखने को मिल रहा है, जबकि हाई प्रेशर इस वक्त यहाँ पर मौजूद है। अगर हम बात करें एक सर्कुलेशन की, तो एक कमज़ोर सी सर्कुलेशन यहाँ पर जो है वो मालदीव के करीब देखने को मिल रही है। इन तमाम तर मौसमी सिस्टमों के ज़ेर असर अगले 24 घंटों के दौरान क्या मौसमी सूरत हाल रहेगी, इस पर बात करने से पहले हवाओं की सूरत हाल पर मैं बात करता चलूँ। आज बलूचिस्तान के कई इलाकों में यहाँ पर जो है वो जुनूब मशरक़ की हवाएं चलने के इम्कानात मौजूद होंगे और ये हवाएं काफ़ी तेज़ होंगी, जिसमें गवादर, तुर्बत और माड़ा, जीवानी, पसनी, चागी, पंजगूर, इसके अलावा क्वेटा के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में तेज़ हवाएं चलने का इम्कान मौजूद है। बाकी यहाँ पर कुछ पंजाब के जनूबी इलाकों में भी, जिसमें बहावलपुर, रहीम यार खान, राजनपुर के इलाके शामिल हैं और ये हमारे जो बलूचिस्तान के इलाके शामिल हैं, यहाँ पर भी तेज़ से शदीद हवाएं चलने का इम्कान मौजूद है। कुछ मकामात पर जो हवाओं की रफ्तार है वो 55 किलोमीटर फ़ी घंटा से भी ज़्यादा रह सकती है, जिससे जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो मुतासर होने का खदशा रहेगा। बाकी पंजाब के इलाकों में यहाँ पर कुछ नॉर्मल से हल्की शिद्दत की हवाएं चल सकती हैं। बाकी पंजाब के अक्सर मकामात पर आज दिन के दौरान जो है वो हवाएं नॉर्मल रहेंगी, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है वो स्मोक की कैफियत जो है वो बढ़ी हुई है। बात करते हैं यहाँ पर आज रात से कल के दौरान हवाओं की। तो कल पंजाब, बलूचिस्तान, इसके अलावा सिंध, पख्तूनख्वा के इलाके शामिल हैं, यहाँ पर काफ़ी तेज़ हवाएं चलने के इम्कानात मौजूद हैं। तेज़ हवाओं के साथ यहाँ पर बारिश होगी। गरज चमक के इम्कानात कराची समेत पाकिस्तान के अक्सर मकामात पर रहेंगे। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ मकामात पर, बलूचिस्तान के इलाकों में यहाँ पर शदीद गरज चमक हो सकती है, लेकिन पंजाब के इलाकों में शदीद गरज चमक का इम्कान नहीं है। फिर भी यहाँ पर थंडर सेल बनेंगे। थंडर सेल के दौरान नॉर्मल से हल्की या कुछ मुतदल शिद्दत की जो है वो गरज चमक आपको देखने को मिल सकती है। बाकी हम बात करते हैं अगले 24 घंटों की मौसमी सूरत हाल की। तो सबसे पहले हम बलूचिस्तान का जिक्र करेंगे। तो क्वेटा के इलाकों में आज बारिश का इम्कान मौजूद है। यहाँ पर कुछ इलाकों में जो है वो शाम रात तक बर्फ़बारी का आगाज़ भी हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर बात करें हम चमन के इलाकों की, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, मूसा खेल, योब, शेरानी, कलात के इलाके शामिल हैं, खारान, पंजगूर, अवारान के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा पंजगूर के साथ साथ तुर्बत, गवादर के इलाके शामिल हैं यहाँ पर। इसके अलावा दालबंदीन, नौकंडी, चागी के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर बादल बनने, बारिश के इम्कानात मौजूद रहेंगे यहाँ आज दिन के दौरान। उसके बाद जैसे ही रात होगी तो ये सिलसिला फैल जाएगा और कल सुबह तक यहाँ पर बारखान, कोलू, डेरा बुगटी, डेरा मुराद जमाली, इसके अलावा बात करें हम यहाँ पर जो है जाफराबाद, नसीराबाद, झल, मगसी, मस्तोंग के इलाके शामिल हैं, खुददार, बेला, लसबेला, इन इलाकों तक बादल छा चुके होंगे और बाज़ मकामात पर ये बारिश का सबब भी बन चुके होंगे। लेकिन कल दिन के दौरान इन इलाकों में जैसे जैसे बादल मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेंगे तो यहाँ पर बारिश का इम्कान मज़ीद बढ़ जाएगा। यहाँ पर यह वाज़े करता चलूँ कि ये जितने इलाके हैं इन इलाकों में बारिश की शिद्दत कम रह सकती है, लेकिन बाकी इलाकों में अच्छी बारिश की तवक्को की जा रही है। अब बात करते हैं यहाँ पर सिंध की। तो आज दिन में किसी खातिर खा बारिश का इम्कान नहीं है। सिंध में जो बारिश होगी वो कल देखने को मिलेगी। कल कराची से लेकर कश्मीर तक बारिश का इम्कान यहाँ पर मौजूद है। बात करते हैं यहाँ पर पंजाब की। तो पंजाब के अक्सर मकामात पर आज मौसम खुश्क और साफ़ रहेगा। अक्सर इलाकों में धूप खिली रहेगी, हवाएं ना होने के बराबर रहेंगी, लेकिन स्मोग है तो स्मोग की वजह से जो धूप की हिद्दत है वो अक्सर इलाकों में कम रह सकती है। आज का दिन किसान भाई यहाँ मामूल की सरगर्मियाँ जारी रख सकते हैं। अगर स्प्रे करनी है तो 12 बजे से पहले पहले कर लें, ताकि कल सुबह तक जो है उसको जो है वो 24 घंटे का टाइम मिल जाए। लेकिन ऐसी स्प्रे जिसमें 24 घंटे लाजमी होते हैं तो आज का दिन उस स्प्रे को दोपहर के बाद करने की कोशिश ना करें, क्योंकि कल दोपहर से पहले ही पंजाब के अक्सर इलाकों में यहाँ पर जो है वो बारिश का आगाज़ हो जाएगा।
बात करते हैं पख्तूनख्वा के इलाकों की, तो चित्राल, दीर, बुनीर, मालम जब्बा, नारान, कागान के इलाके शामिल हैं। लंडी, कोतल, वजीरिस्तान, तूरखम, पाड़ा चिनार, यहाँ पर आज बारिश का इम्कान मौजूद होगा, लेकिन रात से कल के दौरान यहाँ पख्तूनख्वा के तमाम इलाकों में बादल साया फिगन हो चुके होंगे। यहाँ पर बारिश कल 22 जनवरी को अक्सर मकामात पर देखने को मिलेगी, जिसमें हरीपुर, सवाबी, मानसहरा, मिंगोरा के इलाके शामिल हैं। डेरा इस्माइल खान, कर्रक, बन्नू, हंगू, लक्की, मरवत, इन इलाकों में 22 जनवरी को बारिश का इम्कान मौजूद है। यहाँ शुमाली इलाकों में आज भी कुछ बादल रहेंगे, हल्की फुल्की एक्टिविटी जारी रहेगी, जिसमें गिलगित के तमाम इलाके शामिल हैं, शुमाली कश्मीर। बाकी जनूबी कश्मीर, पंजाब के अक्सर मकामात पर किसी खातिर खा मौसमी हलचल की तवक्को नहीं है। कुछ बादल ज़रूर देखने को मिल सकते हैं, लेकिन बारिश, खातिर खा बारिश हो इसका इम्कान नहीं। यहाँ पर जो बारिश होगी वो 22 और 23 के दरमियान ही आपको देखने को मिलेगी, जिस बारे हम कल तफसीली तौर पर बात कर चुके हैं। मज़ीद शाम वाली वीडियो में भी तफसीली तौर पर बात करेंगे। अब बात करते हैं हम यहाँ पर MJO वेव की। तो रोज़ाना की बुनियाद पर हम MJO वेव पर बात कर रहे हैं। अभी भी ये यहीं पर जो है फेज़ 6 पर स्टक है, आगे जो है ये फेज़ 7 पर स्टक होती नज़र आ रही है। मतलब अभी फ़िलहाल इसकी जो खातिर ख़ास स्पोर्ट है वो हमें देखने को नहीं मिल रही। अभी जो आने वाले सिलसिले होंगे वो मगरबी और शुमाली इलाकों तक महदूद रह सकते हैं। जनूब की तरफ या मशरक़ की तरफ इनकी शिद्दत कम रह सकती है, क्योंकि बहरे अरब की नमलूद हवाओं की स्पोर्ट काफ़ी कम रहती नज़र आ रही है। बात करें यहाँ पर हम जो आने वाला सिलसिला है, जो कि 25 से 27-28 जनवरी के दौरान असरअंदाज होगा, उससे यहाँ पर ये जितने इलाके हैं यहाँ पर ज़बरदस्त बारिशें देखने को मिलेंगी। ये जितने इलाके हैं हमारे मगरबी और शुमाली, इन इलाकों में अच्छी बारिशों का इम्कान मौजूद है, और यहाँ पर जो है वो नदी नालों में तुग़यानी भी देखने को मिल सकती है, जिसमें तुरबत, गवादर और माड़ा के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा चागी, तफ्तान, नौकंडी, दालबंदीन के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में अच्छी बारिश का इम्कान अगले सिलसिले से मौजूद है, लेकिन इस सिलसिले से ये इलाके बादल देखेंगे, हल्की फुल्की एक्टिविटी हो सकती है, लेकिन बाकी इलाकों में जो अगला सिलसिला असरअंदाज होगा उससे बारिश का इम्कान मौजूद है। ये सीरीज़ में सिलसिले आ रहे हैं, पहला 16 को आया था, दूसरा 18 और 19 की दरमियानी रात को आया था, एक आज सिलसिला असरअंदाज हो रहा है, एक 25 को असरअंदाज होगा। उसके बाद जनवरी के आखिर और फरवरी के पहले दिनों के दौरान भी लगातार सिलसिलों की आमद जारी रहेगी, जो कि बारिश बरसाते रहेंगे। और मुख्तलिफ मकामात पर, जिसमें क्वेटा समेत मगरबी बलूचिस्तान के इलाके शामिल हैं, शुमाली पाकिस्तान है, यहाँ पर अच्छी बारिशें देखने को मिलेंगी। जैसे ही MJO की सपोर्ट आएगी तो इंशाअल्लाह ये सिलसिले मज़ीद जो है वो ताकतवर होंगे और पाकिस्तान के कई इलाकों में बारिश का सबब बनेंगे।